नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं डॉक्टर विवेक, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम इस टॉपिक के बारे में बताने वाले हैं जो कि बच्चों को लेकर, बड़ों को लेकर और बुजुर्ग को लेकर की समस्याएं बनी रहती हैं, जैसे कि नज़ला, जुखाम, बुखार या खांसी। दोस्तों ये सब जो समस्या है इम्यूनिटी के ऊपर डिपेंड करती है। अगर आपकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक हो गई है जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत सहनी पड़ती है। दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा बच्चों को लेकर के आप ज़्यादा सहनशील रहते हैं। बच्चों को अगर हल्का सा सर्दी जुखाम बुखार हो जाता है तो आप तुरंत दवाइयों पर डाल देते हैं और दवाइयाँ उसको नज़ला जुखाम तो ठीक कर देती है, परंतु उनका जो बुखार है या खांसी है वो प्रॉपर तरीके से ठीक नहीं हो पाता है। अक्सर कई लोगों में देखा गया है कि उनको ये सब समस्याएं होती रहती। दोस्तों आज हम इसी से रिलेटेड आपको कुछ होम रेमेडी मतलब घर पर घरेलू आप उस चीज़ को बना करके खिला सकते हैं, पिला सकते हैं अपने बच्चों को, बूढ़ों को और जवानों को, अगर उनको ये सब समस्याएं होती। चलिए उसी के बारे में शुरू करते हैं, होम रेमेडी फॉर कफ एंड कोल्ड के बारे में। नमस्कार दोस्तों आप जानते ही आज मेरा टॉपिक है कफ कोल्ड के बारे में। दोस्तों मौसम बदल रहा है, सर्दी ज़्यादा बढ़ने लगी है और साथ ही साथ फॉग भी होने लगा है, मतलब कोहरा भी पड़ने लगा है धीरे धीरे। और दोस्तों कई लोग इन सब चीज़ों को ना देखते हुए अपने शरीर को ढककर नहीं चलते, या फिर वो लोग मुंह पर मास्क वगैरह नहीं लेते हैं, जिसकी वजह से ठंडी हवा जो होती है वो उनके शरीर में घुस जाती है और उनको निमोनिया, खांसी, बुखार ये सब सिम्टम्स देने लगती है। तो दोस्तों आज हम कुछ थोड़े सिम्टम्स के बारे में बात कर ले रहे हैं। जब भी आपको ये सब दिक्कतें होंगी तो अक्सर आपको होता क्या है, अक्सर आपको ऐसा देखा होगा कि रात के समय जब आप सोते हैं तो आपकी नाक अचानक बंद हो जाती है और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। आप उठकर बिस्तर पर बैठ जाते हैं, थोड़ा बहुत टहलने लगते हैं और आपकी नाक खुल जाती है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम सर्दी जुकाम में होता है। चेस्ट ब्लॉक हो जाना, जब दोस्तों कई कबार ठंडी ठंडी हवाएं जब शरीर के अंदर पहुंच जाती हैं, लंग्स में पहुंच करके ब्लॉकिंग कर देती हैं। जैसे कि आप अगर चेस्ट में स्टेथोस्कोप से आप चेक करेंगे तो उस पर साए साए की आवाज़ आती है या व्हीजिंग साउंड सुनाई देता है। साथ ही साथ अगर आपको ज़्यादातर दिक्कतें आती तो उसमें सोर थ्रोट, मतलब आपके गले में इन्फेक्शन हो जाता है, पानी इवन कुछ भी चीज़ निकलते हैं लिक्विड वाली चीज़, तो आपको बहुत ज़्यादा पेन होता है और भारीपन गले में होता है और आपकी आवाज़ भी बैठ जाती है। इन द सेंस आपकी जो वॉइस है वो अच्छे से निकल नहीं पाती है दोस्तों। और साथ ही साथ अगर आपको बुखार आ रहा है तो बुखार में जायज़ भी बात है कि आपको वीकनेस या कमज़ोरी लगने ही लगेगी और फैटीग भी आप होंगे, क्योंकि आपको ये सब सिम्टम्स आपके शरीर में अगर प्रेजेंट हैं तो आपको ये सब समस्याएं होती हैं। तो दोस्तों आज मैं कुछ 3 प्रकार के होम रेमेडी मतलब होम घर पर ही आप अपने प्रिपेयर करके उन सब चीज़ों को बना करके अपने बच्चों को या बड़ों को, बुजुर्गों को आप दे सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर पर हमारा आता है वो है शहद। शहद साथ में 1 चम्मच आप शहद लें और 1 चम्मच टीस्पून वाला, जिससे हम लोग चाय चीनी डालते हैं चाय में, तो 1 चम्मच आप शहद ले लें, 1 चम्मच आप नींबू का रस ले लें और आधा कप या 1 कप गुनगुना पानी ले लें। दोस्तों उसमें ये इंग्रेडिएंट्स मिला लीजिए और कम से कम दिन में 3 से 4 बार इसको आप लेते रहें। अगर बच्चे हैं तो 2-2, 3-3 चम्मच देते रहें और बड़े हैं या बुजुर्ग हैं तो उनको आधे कप से ज़्यादा या 1 कप दिन में 3 से 4 बार आप दे सकते हैं। अगर आपको दोस्तों इससे अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है तो आप हमारी दूसरी विधि भी अपना सकते हैं। तो दूसरी विधि आप ज़रूर नोट कर लें दोस्तों, ये बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि काली मिर्च लेनी है। जो काली मिर्च होती है 5 से 10, वैसे तो 5 दाने आप ले लीजिए। साथ में 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लीजिए और साथ ही साथ तेज पत्ता ले लीजिए। दोस्तों तेज पत्ता और इन सबको चीज़ों को 1 कप या मान के चलिए 2 से 3 कप पानी में इसको उबाल लेना है। 2 से या 3 से 4 भी कप आप कर लेते हैं। अगर आपको ज़्यादा पीने का शौक़ है तो आप 3 से 4 कप पानी बॉयल कर लें, उसी में ये सब चीज़ें डाल दें। जब 1 कप पानी बच जाए तो आप उसमें थोड़ा छान करके उसमें थोड़ा सा शहद मिला करके आप इसका यूज़ करें। और यूज़ करते ही दोस्तों आप हमको ज़रूर बताएं कि आपको कैसा क्या रिजल्ट इन सब चीज़ों से आया है। और दोस्तों अंत में हमारा जो तीसरे होम रेमेडी के बारे में है उसमें होता है धनिया। जो दोस्तों धनिया अपना साबुत वाला जो धनिया होता है, कोरिएंडर जिसको बोलते हैं, साथ ही साथ दोस्तों मेथी के दाने और जीरा और सौंफ। दोस्तों इन चारों चीज़ों को रोस्टेड कर ले, मतलब आप किसी भी तवे पर इसको हल्का सा सिकाई कर ले।
सिकाई करने के बाद इसको ग्राइंड कर लें मिक्सर में। उसके बाद इसको 4 कप पानी ले लें एक बाउल में, उसमें इसको बॉइल्ड करें, अच्छे से बॉइल्ड कर लें। जब 1 कप पानी बचे तो आप इसको सिप सिप करके दिन में एक बार जरूर लें। दोस्तों इन चीज़ों तीनों से आपको कोई भी समस्या नहीं होगी, क्योंकि ये होम रेमेडीज है और प्रॉपर अच्छे तरीके से इसको साफ़ करके अच्छे से पानी में उबाल करके ही आप इसका यूज़ करें। साथ ही साथ दोस्तों इसका ज़रूर ख्याल रखें, इसमें अगर आपको टेस्ट अच्छा नहीं लगता तो इसमें शहद ज़रूर मिला सकते हैं अपनी मात्रा के अकॉर्डिंग। 1 चम्मच 1.5 चम्मच जो भी आपको जैसा टेस्ट लगे वो आप मिला सकते हैं। मैंने पहले ही बता दिया कि अगर आपके बच्चों को अगर ये सब दिक्कतें हैं और उसका लंबे समय से बुखार है, सर्दी है, जुकाम है या खांसी है, अगर नहीं जा रहा है और वो आप दवाइयाँ पिला के या खिला के आपको रिजल्ट नहीं आ पा रहा, तो आप इन तीनों चीज़ों का प्रोसेस करके देख लें। आपको जो भी तीनों प्रोसेस अच्छे लगते हैं आप उन तीनों प्रोसेस को करके देख लें। अगर आपको अच्छा रिजल्ट आता है तो आप ज़रूर हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाकर के हमको कमेंट करके बता सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं, जिससे जो हमारे वीडियो होते हैं वो आप तक पहुंचते रहेंगे। दोस्तों मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, थैंक यू, नमस्कार।